हेलो फ्रेंड्स, DJI एयर 3 से खेतों की निगरानी और मां बिजासन माता मंदिर का दिव्य दृश्य। एक अत्यंत यथार्थवादी, अल्ट्रा रियलिस्टिक भारतीय ग्रामीण फार्म का दृश्य। सुबह के सुनहरे सूर्योदय का समय है। कैमरा एक आधुनिक DJI एयर 3 ड्रोन को फार्म हाउस के सामने टेक ऑन ऑफ करते हुए दिखाता है। ड्रोन धीरे धीरे ऊपर उठता है और अपने 3 एक्सिस गिम्बल कैमरे से पूरे कृषि क्षेत्र की निगरानी शुरू करता है। हवा शांत है, पक्षियों की मधुर आवाजें सुनाई दे रही हैं और खेतों पर हल्का कोहरा फैला हुआ है। ड्रोन फार्म के चारों ओर स्मूथ सिनेमैटिक उड़ान भरता है। नीचे पानी से भरे विशाल धान के खेत दिखाई देते हैं, जहां किसान और महिला मजदूर पारंपरिक तरीके से धान की रोपाई कर रहे हैं। मजदूर कतारबद्ध होकर पौधे लगा रहे हैं। कुछ लोग पौधों की गड्डियां पहुंचा रहे हैं, कुछ पानी का प्रवाह नियंत्रित कर रहे हैं। 4 बाय 4 ट्रैक्टर और कृषि उपकरणों का स्वाभाविक उपयोग दिखाई देता है। पानी में आकाश और बादलों का प्रतिबिंब अत्यंत सुंदर दिखाई देता है। ड्रोन समय समय पर अलग अलग कैमरा एंगल लेता है। टॉप डाउन सर्वे, लो लेवल ट्रैकिंग, ऑर्बिट शॉट, स्लो सिनेमैटिक पैन, रिवील शॉट और लंबी एरियल ट्रैकिंग। कैमरे पर खेतों की सीमाएं, सिंचाई की नालियां, हरियाली, पेड़ों की कतारें और पूरे फार्म की सुव्यवस्थित संरचना स्पष्ट दिखाई देती है। यह दृश्य आधुनिक ड्रोन तकनीक द्वारा कृषि निगरानी को दर्शाता है। इसके बाद ड्रोन फार्म पर बने सुंदर 2 मंजिला मकान की ओर बढ़ता है। कैमरा मकान की छत के ऊपर स्थिर होकर सामने के क्षितिज की ओर घूमता है। सामने दूर विंध्याचल पर्वत श्रृंखला अपनी प्राकृतिक भव्यता के साथ दिखाई देती है। पर्वत की ऊंचाई पर स्थित मां बिजासन माता का मंदिर उगते सूर्य की सुनहरी किरणों से प्रकाशित होकर अत्यंत दिव्य और अलौकिक दिखाई देता है। मंदिर के ऊपर लहराती लाल ध्वजा, हल्का धुंधलका, पर्वतों के बीच से आती सूर्य की किरणें और वातावरण में आध्यात्मिक शांति का अनुभव होता है। ड्रोन धीरे धीरे मंदिर की दिशा में झूम करता है, फिर वापस फार्म की ओर लौटते हुए पूरे क्षेत्र का भव्य एरियल दृश्य दिखाता है। खेत, फार्म हाउस, धान की रोपाई, ग्रामीण जीवन और दूर स्थित मां बिजासन माता मंदिर एक ही फ्रेम में दिखाई देते हैं। दृश्य में प्रकृति, कृषि और आस्था का सुंदर संगम महसूस होता है। वीडियो के दौरान बदलते कैमरा मूवमेंट, स्लो डॉली, ऑन ऑर्बिट, क्रेन स्टाइल ड्रोन राइज, सिनेमैटिक रिवील, टॉप डाउन मैपिंग, लो फ्लाइट ट्रैकिंग और वाइड एस्टैब्लिशिंग शॉट लगातार दृश्य को रोचक बनाए रखते हैं। खेतों में हवा से लहराते पौधे, पानी की हल्की लहरें, उड़ते पक्षी, दूर पहाड़, बादलों की धीमी गति और प्राकृतिक रोशनी दृश्य को जीवंत बनाते हैं। अंतिम दृश्य में ड्रोन धीरे धीरे ऊपर उठता है। पूरे फार्म, हरे भरे धान के खेत, काम करते किसान, फार्म हाउस और सामने विंध्याचल पर्वत पर स्थित मां बिजासन माता मंदिर का भव्य पैनोरमिक दृश्य दिखाई देता है। सूर्य की सुनहरी रोशनी पूरे परिदृश्य को प्रकाशित करती है और दृश्य शांत, प्रेरणादायक तथा आध्यात्मिक अनुभूति के साथ
Obstacle sensing unavailable. Fly with caution. Bring me into golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Catching a breeze, love moving through me like a wildfire, like a wildfire. Battery level is low. Aircraft will return to the home point in 10 seconds. Never the same. Return to home. Calling my name, I'm taking my sweet time. Hey, whatever the plan. Landing.